शांति, अभी मैं आम लेकर आता हूँ। आम रस का सीजन आ गया है। तू बस पूरियाँ बना दे। आज तो आम रस और आलू की सब्जी खाएंगे, साथ में गरम गरम पूरियाँ। मैं अभी आता हूँ, बोलकर शांति का पति आम रस लेने जाता है। कुछ ही देर बाद वो आम रस लेके आता है। अरे, आम का सीजन आ गया, पर आम तो बहुत महंगे हैं। तू माजा से ही आम रस बना दे, इसके बूंद बूंद में आम का दम है। मजा आ गया आम रस खाकर।